हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। ये होंडा साइन है एसपी। वन वाला टायर ट्यूबलेस टायर है, डैमेज टायर है। चलिए इसमें न्यू टायर कैसे फिट होता है ये चीज़ बताते हैं। ये 19 नंबर का डायर इंच है। पहले मेन नट खोलेंगे। मेन नट खुल गया है और नीचे वाला ताना नट है 12 नंबर, इसको खोलेंगे। ये भी खुल गया है। अब एक्सल को निकालेंगे। टायर भी बाहर निकल चुका है, फिट होगा। टायर लीवर से टायर को खोलेंगे, बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। धीरे धीरे करके पूरा टायर खोलेंगे। टायर खुल गया है। अब टायर को बाहर निकालेंगे। टायर लीवर को बढ़िया से फंसा लेंगे और ठोक के निकाल देंगे। पुराना टायर निकल गया है। ये सीएट कंपनी का न्यू टायर है, माइलेज। और टायर का साइज है 80/118। ट्यूबलेस टायर है, यह ट्यूबलेस टायर है। चलिए अब टायर को फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। टायर लीवर से ऊपर वाला को बैठाएंगे, बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे। टायर अच्छे से फिट हो गया है। अब इसमें पिन कसेंगे। अब हवा डालते हैं। 135 पॉइंट प्रेशर डाले हैं। कपलिंग रबर को पहले अच्छे से हम बैठा लेंगे। चलिए टायर को फिट करते हैं। ड्राम है, ड्राम को अच्छे से पहले बैठा लेंगे। बस थोड़ा सा ऊपर करके अब एक्सल को अंदर तरफ करेंगे। ये बूस है, बूस को लगा लेंगे। ये चैन रेस्टिंग वाला है, इसको भी बैठा लेंगे। ये नीचे का ताना रड है, इसको बढ़िया से फंसा के और नट को 12 नंबर नट को फंसा लेंगे अच्छे से। ये 12 नंबर रिंग नीच है, इसको कसेंगे। नीचे ना, नीचे वाला टाइट हो गया। ये 19 नंबर, ये 19 नंबर का नट है, इसको कसेंगे। मेन नट में टाइट करेंगे। टाइट करेंगे, पूरा फुल टाइट करेंगे। फुल टाइट हो गया है। ट्यूबलेस टायर अच्छे से फिट हो गया है। अब बताएं मैं वीडियो कैसा लगा, कौन बॉक्स में